स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो आज हम आए हैं अपने खेत में चरी काटने। और ये रहा, आपको दिखाता हूँ, ये चरी का खेत है। देखिए, इसमें ये डेयरी फार्म पे जाएगा और इसकी कटाई हो रही है। लगभग इतनी देख सकते हैं, इतनी कटाई हो चुकी है। आपको दिखा रहा हूँ, देखिए इतनी कटाई हो चुकी है, बाकी कटाई करना बाकी है। और इसमें सब्जी वगैरह भी लगाया गया है।